क्या आपको पता है, जैसे इंसानों का कब्रिस्तान होता है वैसे ही एरोप्लेन का भी कब्रिस्तान होता है। जी हाँ दोस्तों, इसे बोनयार्ड या एयरक्राफ्ट का ग्रेवयार्ड कहते हैं। जो एरोप्लेन सर्विस से रिटायर हो जाता है या बहुत पुराना हो जाता है या जिसमें कुछ तकनीकी खराबी हो जाती है और जिसे ठीक करने का भी कोई फायदा नहीं है, ऐसे एरोप्लेन्स को यहाँ पर रखा जाता है। इसे एयरक्राफ्ट या बोनयार्ड कहते हैं। और दुनिया भर में बहुत सारे बोनयार्ड्स हैं, बट सबसे बड़ा बोनयार्ड्स अमेरिका में मौजूद है। इसे डेविस माउंटेन एयरफोर्स बेस कहते हैं। ये सबसे बड़ा एरोप्लेन का कब्रिस्तान है। गाइज, एरोप्लेन का भी कब्रिस्तान होता है। ये जानकर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे अमेजिंग वीडियोज़ के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब।